Hello guys, this is the Saif Ahmed Khan and welcome to my channel. So today we are here at Kola Beach. Are excited about this? Yes, very excited. बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस होने वाला है हमारा ये kayaking boat ride में. So this is the Saif Ahmed Khan and let's start kayaking. बहुत ज्यादा हैवी ड्राइवर है जिन्होंने पेल दिया है. एक बोट दूसरे बोट में पेल दिया. वाह बेटे वाह, मौज कर दी बेटे. ओ यहाँ पर भी पेल दिया हमें. आप भी बड़े हैवी ड्राइवर हो यार. हमने kayaking कर ली है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एक्सपीरियंस था. लाइक बहुत ज़्यादा मज़ा आया. और लाइक फॉर मी ये मैंने जितने भी वाटर स्पोर्ट्स किए हैं गोवा में अपने, लास्ट टाइम मैंने किया था मालवन ट्रिप का ब्लॉग और वो काफ़ी अमेजिंग ट्रिप था. उसकी वीडियो चेक कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है. और ये जो था वो काफ़ी वर्थ था प्राइस के अकॉर्डिंगली. लाइक 200 रुपीज़ पर बोट. तो हमने 2 बोट लिए थे जिसमें कि हम 4 लोग थे और हमें कॉस्ट पड़ा अराउंड 400 रुपीज़. तो बहुत सही प्राइस था, बहुत सस्ता था और मज़ा काफ़ी आया. बाय गॉड, यहाँ पर कुछ भाई लोग भी मज़े कर रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं. ओह नो, जागी. रेस्टोरेंट
रेस्टोरेंट है जहाँ पर लोग फैले हुए हैं, फैल के लेटे हुए हैं। Please stop. No, God, why? So guys, यहाँ पर आने के लिए रास्ता बहुत सिंपल है, लाइक उतना भी सिंपल नहीं है जितना मैं बोल रहा हूँ, लेकिन वर्थ है। थोड़ी तकलीफ होगी क्योंकि काफ़ी ऑफ रोडिंग करनी पड़ती है, स्कूटी और गाड़ी यहाँ पर आ नहीं पाती है, तो आपको अराउंड 2 किलोमीटर्स वॉक करना पड़ता है। 2 किलोमीटर एग्जैक्टली नहीं, लाइक 1.4 किलोमीटर्स है, और मिला जुला करके 2 हो ही जाता है यार। और काफ़ी रास्ता ख़राब है, आप अपनी गाड़ी से लेके आ नहीं सकते। अगर आते हो तो बहुत रिस्क है, पॉसिबल है, लेकिन स्टिल बहुत चांसेस ये रहते हैं कि आप गिर जाओगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा धूल डस्ट रहती है वहाँ पर कि खड्डे दिखते नहीं हैं, वो पॉट होल्स होते हैं। और एक्चुअली बहुत ही वर्थ था यहाँ पर आना। लाइक हमें लग रहा था कि हम पैदल आएंगे इतनी दूर, और अगर अच्छा नहीं हुआ, मज़ा नहीं आया, तो सारी मेहनत बेकार हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं था। हम यहाँ चल कर के आए और काफ़ी अमेजिंग था। थोड़ी सी तकलीफ हुई हमें, लेकिन यहाँ पर आने के बाद यहाँ का जो व्यू था, जो नज़ारा था, लाइक बीच के किनारे, देन ये ब्लू लैगून, देन कयाकिंग, तो काफ़ी अमेजिंग एक्सपीरियंस था। फर्स्ट टाइम मैंने बोटिंग की है कयाकिंग के फॉर्म में, जो कि बहुत ही ज़्यादा उम्दा था। और यहाँ हमारे लेजेंडरी निम्फ है, क्राफ्ट 9 है, और ये भी हमारी एक सिसी हैं जो कि मोजे शोजर पहन रहे हैं क्यूट क्यूट से। सो कैसा रहा ये एक्सपीरियंस? फर्स्ट टाइम कयाकिंग का एक्सपीरियंस किया, यहाँ पर इतने दूर आए चल करके, हम ऑफ रोडिंग की। वर्थ इट था? ओके। सो दोबारा आना चाहोगे ऐसे लोकेशन पे? So guys, I'm leaving for our next destination, which might be Agonda beach or maybe Palalim beach. So चलते हैं फिर वहाँ पर। फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ, इससे पहले यहाँ पास में आकर के गुजर जाता था, लेकिन कभी आया नहीं। पहली बार मौका भी है, दस्तूर भी है, इसलिए आज मैं यहाँ पर हूँ। और काफ़ी अच्छा बीच है, कोला के कंपैरिजन में थोड़ा काफ़ी अच्छी शैक्स हैं, कॉटेजेस हैं,